आजा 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 देखो बटन मारने में चालू हो गया। अच्छा चला रहा है तो चलते हैं अभी एक ब्यूटीफुल सी लोकेशन पर। बस आप लोग वीडियो के साथ जुड़े रहो और थोड़ा सा आवाज़ ख़राब आएगा आपको क्योंकि मेरा माइक ख़राब हो चुका है। तो भाई लोग ये अपनी धन्नो रेडी हो रही है वीडियो के लिए, शूट के लिए। Guys, check this out. अपनी धन्नो देखो गाइस, अपने यहाँ पर फरहान भाई अपने इधर हमारे धंधा आज वॉशिंग के लिए आई हुई है। बहुत ज़माने के बाद वॉश हुई गाड़ी। तो भाई लोग यहाँ पर अपनी गाड़ मारे गई। भाई ओम हो अब कैसा करते भैया। ये रास्ता जालना का सबसे गंदा रास्ता है। ये वाला जो रास्ता है ना भाई लोग, जालना का सबसे गंदा रास्ता है। भाई अपन ऑफ रोडिंग के बराबर हो जाता है भाई लोग यहाँ पर गाड़ी चलाना जो है ना, ऐसा लगता है अपन ऑफ रोडिंग कर रहे हैं। तो चलते हैं अभी एक ब्यूटीफुल सी लोकेशन पर। बस आप लोग वीडियो के साथ जुड़े रहो और थोड़ा सा आवाज़ ख़राब आएगा आपको क्योंकि मेरा माइक ख़राब हो चुका है। अब न्यू माइक आने तक वेट तो नहीं कर सकते, इसलिए मैं बोला चलो अभी वीडियो बनाते हैं। पता है मुझे आप लोग सपोर्ट करोगे, तो वही चलते हैं अभी एक ब्यूटीफुल सी लोकेशन पर और आपको कुछ गाड़ी की थोड़ी सी मॉडिफिकेशन बताना है जो हमने की है अभी। उस पर बहुत दिनों से वीडियो बनाना था पर क्या है टाइम ही नहीं मिल रहा था। तो अभी टाइम निकाल कर चले देखते हैं वहाँ जाकर कैसा वीडियो शूट होता है। और भाई साहब ये देखो हमारे जालना के रोड्स, लद्दाख के रोड पे इतने गड्ढे नहीं होंगे जितने यहाँ पर है। चलो फरहान भाई ले लद्दाख निकल जाते हैं अपना। एक्शन देखो भाई लोग, रिएक्शन यही तो है अपने एग्जॉस्ट का कमाल। निकाल रहा नहीं हो तो भाई लोग इनोवा वर्सेस अपनी इंडिया मजे डर गो।
इसमें थोड़ा सा यही तो है जहाँ हमारे सारे पैसे खर्चा होते हैं। यही वो दरिंदा है जो हमारे पैसे खा लेता है। अरे पावर डालने का था रे मेरे भाई, 4 बार पावर बोला यार तेरे। वहाँ से यहाँ पावर डालने को आया, तूने सादा डाल दिया। तो यार लफड़ा तो भैया जी ने यहाँ पर कर दी मसला। अपन ने बोला उनको पावर का डालो, भाई ने डाल दिया सादा पेट्रोल। अब उसकी भी गलती नहीं है, वो बोल रहा मैंने बोला तुम्हें सुन नहीं आया, अपनी गलती। असल में क्या है ना, अपनी गाड़ी देखकर सबका दिमाग घूम जाता, कुछ समझ में नहीं आता क्या करना क्या नहीं। तो भाई को बोले अपन ने पावर डाल, भाई ने डाल दिया सादा। इंडिकेटर डाले हुए अपन ने भूल गया मैं। आ चुके हैं अपन अपने लोकेशन पर। यहाँ पर एक वीडियो शूट करेंगे अपन, 2 अलग वीडियोस डालूंगा आपको, चेक कर लेना। ये देखो भाई लोग, इसको बोलते हैं लोकेशन। ये शूट के लिए जबरदस्त। खतरे और यहाँ पर भूखे लेंडे असली मारी ड्राइव में मतलब खतरे और यहाँ पे भूखे लेंडे। ये देखो मारी ड्राइव, छोटी सी जान लगी अपने। बढ़िया ही उड़ा सक रहा मार।
है